तो राम राम सारे भाइयों ने तो आज हमारे पास आई है होंडा SP 125 BS6। तो इसके अंदर टाइमिंग चेन के अंदर नॉइस थी, तो नॉइस हमने देख लिया कि भाई टाइमिंग चेन ही रिप्लेस करनी पड़ेगी। तो टाइमिंग चेन रिप्लेस करने के लिए हमें क्या क्या खोलना पड़ता है BS6 की गाड़ी में, तो वो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो इसको खोलने के लिए पहले हमें चेन स्प्रॉकेट के अगले गिरारे के वाले टापे को खोलना है। उसके बाद इसके मैग्नेट्स कवर को खोल देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैग्नेट खोलने के बाद इसके अंदर 8 नंबर के नट होते हैं। और नट को खोलने के बाद इसके अंदर एलकी का जो AC स्टार्टर कोयल होती है उसके नट खोलने होते हैं। और अच्छे से पुल्लर लगाएं इसका मैग्नेट पूरा। और वीडियो को लास्ट तक बने रहे, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जैसे कि आप देख सकते हैं, बिल्कुल अच्छे तरीके से बढ़िया तरीके से इसको खोल देंगे। और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आप ये में हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हो, और चैनल को साथ साथ सब्सक्राइब जरूर करें। देख सकते हो कितनी डस्ट निकल रही है, इसको अच्छे से क्लीन कर देंगे। अभी मैग्नेट कूलर इसका नहीं है, ये दूसरा पकड़ा लिया। ये नहीं लगेगा, इसके अंदर दूसरा लगेगा। तो अब दूसरा मैग्नेट कूलर उठाएंगे। ये दिया बिल्कुल सही। तो इससे इसको मैग्नेट ओपन हो जाएगा। कई मिस्त्री तो बिना मैग्नेट कूलर के ही ओपन कर देते हैं, बाकी ये एजेंसी है होंडा की, ऐसे नहीं कर सकते। बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ही काम होता है यहाँ एजेंसी के अंदर। बिल्कुल जेन्युइन काम करेंगे, सब कुछ ओरिजिनल पार्ट डालेंगे। आप वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहिए, वीडियो के अंदर देखते रहिए। वीडियो को बिना स्किप करे हुए देखिए, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। अगर कुछ समझ नहीं आए तो हमारे चैनल को फॉलो जरूर कर लें। हमारा ये यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम तीनों पे डलेगी ये वीडियो। अगर आप फेसबुक के अकाउंट को फॉलो करना चाहते हैं तो बता देना, मैं उसको कर दूंगा मेंशन। फेसबुक अकाउंट को भी मेंशन कर दूंगा, इंस्टाग्राम के आईडी को मेंशन कर दूंगा। कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। ये हमने उसके ऊपर का टाइमिंग चेन का बोर्ड खोल दिया, 12 mm का होता है यहाँ। 12 mm के नेट के खोलने के बाद इसका वायल को की प्लेट को बाहर निकाल देंगे। इसमें टाइम जरूर लगता है क्योंकि हार्ड हो जाती है। इसमें टाइम लगना कोई ऐसी बात नहीं है, बाकी खुल जाती है। टाइम तो लगता ही है हर चीज में। अब देख सकते हैं, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिए। इन सब पार्ट कितने का है, कितना पार्ट कौन सा है। ये खोल दिया है, इसको बाहर निकाल दिया प्लेट को। प्लेट को बाहर निकालने के बाद इसके रोलर को दिखाएंगे आपको। रोलर दिखाने के बाद इसके सारी चीज़ों को रिप्लेसमेंट कर देंगे, और गाड़ी की आवाज़ फिर से नई जैसी हो जाएगी। इसका की कनेक्ट होता है ऑयल पंप का, टेस्नर बोलते, टाइमिंग चेन टेस्नर। ये देख सकते हैं बिल्कुल खराब हो गया था। इसको साफ भी करेंगे। पार्ट नंबर होते हैं रोलर के, बिल्कुल ओरिजिनल सामान डालते हैं हम, होंडा का जेन्युइन। जब आपको क्लियर नहीं दिख रहा
इसलिए मैं पार्ट को आगे लेके आपको बताना चाह रहा हूँ। बिल्कुल जेन्युइन तरीके से काम करके देते हैं। और वीडियो को लाइक कर दिया करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसे ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए। रोलर की पत्ती बिल्कुल खराब हो गई थी, कस्टमर का ज़्यादा पैसा ना लगे इसलिए हमने इसको ठीक करने की कोशिश की। ठीक करने के बाद रेती से ठीक नहीं हुई, तो रेती से ठीक नहीं हुई तो इसको ग्राइंडर से ठीक किया। बाकी किसी कस्टमर के पैसे बचे तो अच्छी बात है। कस्टमर के पैसे बचाने के चक्कर में ही हम ऐसे काम करते हैं, नहीं तो वही जो डलेगा सामान सिर्फ बिल्कुल ओरिजिनल डलेगा। इसी बात के लिए तो एजेंसी में लोग काम कराने आते हैं, नहीं तो नहीं। बाहर मैकेनिक सस्ते में कर देते हैं, इसलिए पार्ट ज़्यादा महंगे होते हैं एजेंसी में। और पार्ट महंगे होने के कारण ऐसे लगता है कि एजेंसी में बहुत ज़्यादा खर्चा ले लिया, पैसे ले लिए। और बाकी काम भी ऐसा ही होता है यहाँ। ऐसा नहीं है कि कुछ चला दिया, कुछ नया डाल दिया, कुछ वो कर दिया। बिल्कुल सुपर फास्ट तरीके से आपको दिखा रहे हैं जल्दी जल्दी से, ताकि वीडियो लंबी न हो। वीडियो लंबी होगी तो इतनी ज़्यादा बड़ी कोई नहीं देखेगा। कोई स्किप करके देखेगा, कोई क्या करके देखेगा। आपको भी पता होगा इन चीज़ों का, तो हमने इसको सब कुछ डाल के अब इसको बंद कर देते हैं। इसके अंदर टाइमिंग चेन डाल दी, एक बड़ा रोलर डाल दिया और दो छोटे रोलर डाल दिए, एक पत्ती डाल दी, रोलर पत्ती भी नहीं डाल दी। और अब इसको बंद करके इसको ट्राई मारेंगे, इसका ऑयल निकालेंगे यहाँ से। आप देख सकते हो बाकी आवाज़ बिल्कुल परफेक्ट हो गई है, बिल्कुल नई जैसी। और होंडा की ये एक बात खास है अपनी। होंडा जो भी होंडा के अंदर सर्विस करवाते हैं उसके इंजन की 10 साल की वारंटी होती है। थैंक यू वेरी मच।